भारी हे असेल नगरी 1 2 3 बोलो हा 1200 बोलो बोलो 1200 रुपये 1300 रुपये 1400 रुपये 1500 रुपये 1600 रुपये 1700 रुपये 1800 रुपये 1800 रुपये 1900 रुपये 2000 रुपये 2000 रुपये 2000 रुपये 2000 रुपये है क्या 2000 रुपये 2000 रुपये 2000 रुपये समझो ये ये वो मार्किंग करके ये तो तीनों काढ तीनों ये तीन में से तीन एक में से एक बोलो 1000 रुपये 1100 1200 रुपये 1200 रुपये 1300 रुपये 1400 रुपये 1400 रुपये 1400 रुपये 1400 रुपये जने 1500 रुपये 1500 रुपये 1500 रुपये तीनों चाचा एक करेंगे 1600 रुपये 1600 रुपये ग्रोसर हाँ वो कर 150 200 रुपये 200 रुपये 250 रुपये 250 रुपये 250 रुपये 250 रुपये 250 रुपये फुल डालो ये तो सही बात करो तो इसको हाँ उधर किलो बात सुना वो मैंने तेरे से उधर की बोले बीच में क्या की है वो एक जने एक दो खाते में करो ये दो बोलो एक महीने में एक महीने में मत बोलो 700 रुपये 700 रुपये 700 रुपये 700 रुपये 700 रुपये देखो ना एक महीने 700 रुपये तो जरूरत नहीं बोलो 700 रुपये 700 रुपये 800 रुपये ये बात बता 800 रुपये 800 रुपये अब ये बोलो सिंगल वा दो ना तुझे का आओ बोलो बोलो 600 दबा पाके 600 रुपये 600 रुपये 600 रुपये 600 रुपये 600 रुपये 600 रुपये दबा 650 रुपये 650 रुपये 70 करो अभी भाई ये बोलो 700 रुपये 700 रुपये 700 रुपये रमेश 700 रुपये 800 रुपये 800 रुपये 800 रुपये 800 रुपये 800 रुपये